આ પોએટ્રીનું નામ આવ્યો છું છે, ગુજરાતીમાં છે કે આ કચકાટને પડતો મૂકીને તમારા આંગણે આવ્યો છું, લેખક છું, કરવાને વાતો આજ આ મંચ પર આવ્યો છું, આ મનના મનગમતા શેર સંભળાવવા આવ્યો છું, આ મનના વિચારો રજૂ કરવા આવ્યો છું, આ મનના મનગમતા શેર સંભળાવવા આવ્યો છું, આ મનના વિચારો રજૂ કરવા આવ્યો છું, આ વિચારોની રજૂઆત ગમે તો દાદ આપજો મને, આ વિચારોની રજૂઆત ગમે તો દાદ આપજો મને, આજે આ મંચ પર પોતાની છાપ છોડી તાળીઓની ગણગડાટ લેવા આવ્યો છું. મેં કીધું ને કે વાતું કરવા આવ્યો છું, તો આજે એક આ વાત કરીએ કે લઈકી છે, નામ તો લેવાશે નહીં, પણ કે सपनों की दुनिया में रहता हूँ टाइटल है. तुम्हारे आखिरी अलविदा के पहले के मैसेज में आज भी पढ़ता हूँ, तुम्हारे लिए लिखी हर कविता आज भी पढ़ मन ही मन मुस्कुराता हूँ. एक अरसा बीत गया तुम्हारा चेहरा देखे, फिर भी रोज़ सुबह तुम्हें याद कर उठता हूँ. हाँ, मैं आज भी तुम्हारी और मेरी सपनों की दुनिया में रहता हूँ. दुनिया के सामने तो मैं बेवफा कहता हूँ, दुनिया के सामने तो मैं बेवफा कहता हूँ, मगर जब भी मैं खुद को खुद की कहानी बतलाता हूँ तब तुम्हें जाना क्या पुकारता हूँ, तब तुम्हें जाना क्या पुकारता हूँ. कि बहुत मरते हैं तेरी इस मुस्कुराहट पर लेकिन मैं जी जाता हूँ, कि बहुत मरते हैं तेरी इस मुस्कुराहट पर लेकिन मैं जी जाता हूँ. हाँ, मैं आज भी तुम्हारी और मेरी सपनों की दुनिया में रहता हूँ. आज भी हर दुआ में तेरा जिक्र करता हूँ. खुदा ना समझ पाया जिस नूर को, उस नूर को मैं आज भी अपनी कविता में कहीं महफूज रखता हूँ. हाँ, मैं आज भी तुम्हारी और मेरे सपनों की दुनिया में रहता हूँ. આ બીજા માણસ માટે લખી છે, હમણાં નામ લેવાઈ જાય. આ વાત એવી છે જ્યારે મમ્મીને ખબર ફૂલ મોમ તો હા એવું છે. આ એના માટે લખી છે પણ એની ભેગી વાત નથી થતી. આ વાત એની થઈ છે જે લોકો હજી પૂછે છે કે તું હજી એના જ માટે લખસ. मैं आए दिन कहीं चीज़ें भूल जाता हूँ, मगर जब भी तुम्हें भुलाने की कोशिश करता हूँ तुम्हारी याद में कहीं खो जाता हूँ. तुम्हारी आवाज़ मेरे कानों में गूंजने लगती है, मीठी सी महक तुम्हारी मुझे चारों ओर से घेर लेती है. तुम्हारी उस प्यारी सी मुस्कान के बारे में सोचने पर ही मेरे चेहरे पर एक मुस्कान आ जाती है. आंखें बंद करने पर इस दुनिया की सबसे खूबसूरत लड़की मेरे सामने आ जाती है. मेरे दिल की धड़कनें तेज़ हो जाती है, मुझे तुम्हारी सांसें तक महसूस होती है. तुम ही बताओ कैसे भूल जाऊँ तुम्हें, तुम ही बताओ कैसे भूल जाऊँ तुम्हें, जब तुम्हारी हर एक अदा मैंने मेरे जहन में महफूज रखी है. तुम ही बताओ कैसे भूल जाऊँ तुम्हें, जब इस दिल को रोज़ सिर्फ तुम्हारी खामी खलती है. હવે આ કોઈ માટે નથી લખી, આ બધા માટે. આ પોતા માટે લખી છે, બધા માટે લખી છે. ઘણા માણસો બહુ મસ્તી કરે કે શાયરી નહીં કંઈ, તું તો ઝોલો લઈને ફરતો હોઈશ ને શું કરીશ આગળ કરીશ શું, તો તું શું હવે શાયર એટલે એમાં શું હોય. તો આ એ છે કે મેં શાયર હું टाइटल છે. मैं शायर हूँ, मैं शायरी नहीं सच लिखता हूँ. मैं शायर हूँ, मैं शायरी नहीं सच लिखता हूँ. मैं इस सच्चाई से चुप्पी तोड़ता हूँ. मैं लफ्ज़ों से अपने घाव भरता हूँ, मैं लफ्ज़ों से अपने घाव भरता हूँ. अधूरा हूँ मैं खुद को इस लफ्ज़ों से पूरा करने की कोशिश करता हूँ. इस वाहवाही के बीच में मैं प्यार ढूंढता हूँ, इस वाहवाही के बीच में मैं प्यार ढूंढता हूँ. कुछ खामियाँ हैं मुझ में, कुछ खामियाँ हैं मुझ में जिसे मैं इस वाहवाही से पूरा करने की कोशिश करता हूँ. मैं लिखता हूँ तब कहीं अनकहीं बातें कहता हूँ. मैं लिखता हूँ तब कहीं अनकहीं बातें कहता हूँ. मैं लिखता हूँ तब कहीं सवालों के जवाब मांगता हूँ. मैं लिखता हूँ तब कहीं अनकहीं बातें कहता हूँ. मैं लिखता हूँ तब कहीं सवालों के जवाब मांगता हूँ. बहुतों को पसंद है मेरी लिखावट,
बहुतों को पसंद है मेरी लिखावट मगर समझता कोई नहीं। बहुतों को पसंद है मेरी लिखावट मगर समझता कोई नहीं। मैं यूं ही नहीं लिखता, मैं अपनी लिखावट से दर्द बयां करता हूँ। मैं यूं ही नहीं लिखता, मैं अपनी लिखावट से दर्द बयां करता हूँ। मैं शायर हूँ, मैं शायरी नहीं सच लिखता हूँ। इस सच्चाई से मैं चुप्पी तोड़ता हूँ। And this is a statement for the haters. Not even the haters, પણ ગિરગિટ માણસો. The friends who say I am your friend, then they ghost you, and જ્યારે કંઈ કામ પડે કે પાસ આ તે કાંઈ પણ જોઈ છી તું કરાવી દે, બહુ ખીચ ચડે. તો એ લોકો માટે છે કે टाइटल છે बड़े दिनों बाद, and it goes like this. बड़े दिनों बाद मेरे दरवाजे पर दस्तक दी है, लगता है कोई मजबूरी है. बड़े दिनों बाद मेरे दरवाजे पर दस्तक दी है, लगता है कोई मजबूरी है. अपने ही दिए घाव पर मरहम लगाने की बात कर रहे हो. अपने ही दिए घाव पर मरहम लगाने की बात कर रहे हो, लगता है कोई मजबूरी है. हाव भाव बदल गए हैं तुम्हारे, हाव भाव बदल गए हैं तुम्हारे. ये झूठी बातों से जो मेरा भरोसा जीतने की कोशिश कर रहे हो, इसकी महक मुझे लग चुकी है. बेचैनी की महक आ रही है, लगता है कोई मजबूरी है. बड़े दिनों बाद मेरे दरवाजे पर दस्तक दी है, लगता है कोई मजबूरी है.